हेलो भाई, स्वागत है इस प्यारे से ब्लॉग में। मैं आपका दोस्त इस चैनल का ब्रांड मिस्टर बॉस। चलो आज टाइपिंग बाबा में भाई सब टेस्ट मारते हैं, ठीक है। ये देखो टाइपिंग बाबा, मैं यहाँ लगा देता हूँ भाई फ्रंट कैमरा से, यार देख लियो, जैसे दिखाई नहीं पड़ेगा, ठीक है, उल्टा दिखाई पड़ेगा। ये देख लेना, लगा देते हैं 5 मिनट का। 5 मिनट का लगा दिए, ठीक है। उसके बाद मिलते हैं, तो वीडियो लाइव दिखाएंगे, लाइव देखिए क्या लाइव। ओके बेबी, ओके। चलो, तो 5 मिनट का टाइपिंग बाबा पे टाइपिंग शुरू करते हैं। कहीं भी मत जाना, बता दे रहे हैं, मेरे साथ रहो, दिखाते हैं भाई। देख वैसे तो नहीं मारे उतना, फिर भी देख लियो कितना आता है इसमें भाई। टाइपिंग बाबा पे मैं नहीं मारता हूँ यार, मैं मारता हूँ RK नवादा पे। और मैं तुम्हें भी कहूँगा, तुम भी कहाँ मारना है, RK नवादा पे। इससे वैसी फर्जी है, क्या है टाइपिंग बाबा, फर्जी है। और देख, मैं क्या समझा, मैं स्पीड पे काम नहीं करता हूँ यार। मेरा पूरा फोकस होता है कि मैं इस पे काम करूँ। एक्यूरेसी पे, तुम भी एक्यूरेसी पे काम करो, सब बढ़िया होगा। क्या समझी? अबे क्या समझा यार, तो मैं लड़की बना देता हूँ। बताओ मेरी जान, तुम कितना सुंदर लड़का। और हम बता देते हैं तुमको, खाली पढ़ने से कुछ नहीं होगा। तुम जितना आसान समझ रहे हो ना टाइपिंग, उतना भी नहीं है। इसलिए अभी जाओ, यदि तुम्हें लग रहा है तेरा क्यों जाना है, तो सबसे पहले तुम जाओ कहाँ, टाइपिंग सेंटर जाओ। खुद नहीं सीख पाओ, सीखोगे कोई फायदा नहीं होगा। तुम्हें भाई अंगुली धरने आएगा है नहीं, तो तुम खाक खुद से सीखोगे। हाँ, ये कह रहे हैं तुम्हें कहाँ जाना है, टाइपिंग सेंटर आसपास में देख लियो, वहाँ चल जाइयो। मैं भी गया था भाई साहब, सब नहीं कि मैं साला ऐसे ही सीख गया, मगर बहुत पहले गया था, बहुत, जब मैं नहीं चाहता था कि CM बनो, तब पहले ही गया था। इसके लिए मैं नहीं गया। बट हाँ, मैं डेली मारता हूँ, और तो मैं भी कहता हूँ तो डेली मार भाई, ज़्यादा नहीं। कितना? बस भाई शाम को मार ले, आधा घंटा। दोपहर को मार ले। अब टाइपिंग मारना है बे, साला गलत चीज नहीं सीखना है। तुम गलत तुम पूछते हो ना। देख रहे हो मेरा हाथ? हाँ भाई, मुझे भी नहीं समझ में आता है कि मैं इतना स्पीड कैसे मारने लगा, बट कोई ना भाई, तू भी मारेगा यार। मेरा एक्यूरेसी चेक करियो, हम एक्यूरेसी पे काम करते हैं, स्पीड गलत रहे कोई गल ना है, क्या समझिस?
स्पीड भाई देख, 35 पे रहेगा, मैं खुश रहूँगा, तू भी खुश रहना। क्योंकि तुम यदि 50 स्पीड पे मार रहे हो ना भाई साहब, एक्यूरेसी नहीं है, कुछ नहीं होने वाला। इसलिए कहते हैं, क्या कहते हैं कि तुम स्पीड पे काम ना करके कहाँ काम करना है, काम करो एक्यूरेसी पे। समझ रहे हो सर? ला, स्पीड आ गया, ठीक है, सबमिट हो चुका। फ्रंट कैमरा भाई तुम्हें दिखाई नहीं पड़ेगा, इसलिए मैं तुम्हें बैक कैमरा दिखाऊँ। ठीक है, जुड़े रहो लास्ट तक। अब दिखाते हैं। बाय बाय। रुको बाय बाय, जाना नहीं है यार, रुक जाओ भाई। देख लिया स्पीड यार, 38 का। ये ऊपर में जो आता है नहीं, देख रहे हैं वाला, ये वाला है, इसमें 38 95 एक्यूरेसी। इसको मत देखियो, इसको देखोगे तो तुम बर्बाद हो जाओगे, इसलिए इसको नहीं देखना है। सेकेंड वाला यदि तुम, हम इसमें बता दे रहे हैं भाई, फर्स्ट वाला देखना, थर्ड वाला दे। इसमें तुम खाली 30 लाते, बस तेरा रिजल्ट हो जाएगा। ठीक है, इसमें इग्नोरेबल नहीं है, ऐसा मत समझो कि इग्नोरेबल। 5% डिस्काउंट इसमें नहीं मिलेगा, डिस्काउंट वाला इधर है। और देख मेरा कितना था, 40 का था, इतना का इतना आ गया भाई। एक्यूरेसी चेक करिए यहाँ, 100% एक्यूरेसी है, देख रहे हो, 100% एक्यूरेसी। तुम्हें भी मारना 100% एक्यूरेसी के साथ। और बैक स्पेस तो भाई है, मैं तो ऑन नहीं किया था, ना समझियो कि बैक स्पेस वाला। देख लिया, बैक स्पेस है भाई, देख 0 टाइम, इसलिए बैक स्पेस तुम भी यूज़ मत करियो। ठीक है, ऐसे मारो, भले तुम फर्स्ट दिन तुम भाई लगे कि अरे यार नहीं हो पाएगा, नहीं भाई, ऐसे ही करना। बैक स्पेस बंद करके मारियो, मज़ा आएगा एकदम। 5 मिनट में देख लो कितना है, 40 का स्पीड है, बस इतना ही दिखाना चाहता था, ज़्यादा कुछ नहीं। और जाओ तुम पढ़ो लिखो, सेट मारो मस्त से। बाय बाय।